أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى، شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين، أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم، أفتهلكنا بما فعل المفسدون، وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يفقهون. لوگوں یاد دلاؤ وہ وقت جب تیرے رب نے اے انسان بنی آدم کی پشتوں میں سے ان کی اولادوں کو نکالا اور ان کو خود ان کے اوپر گواہ بناتے ہوئے پوچھا تھا کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں. انہوں نے کہا تھا ضرور تو ہمارا رب ہے اور ہم اس پر گواہ ہیں. اور یہ اس لیے تھا کہ کہیں تم قیامت کے روز یوں نہ کہو کہ ہم سب تو اس بات سے بے خبر تھے، یا پھر یوں نہ کہہ دو کہ تیرے ساتھ شریک کرنے والے تو وہ تھے جو ہم سے پہلے ہمارے آبا اجداد گزرے تھے اور ہم تو ان کی نسل سے پیدا ہوئے، تو ہمیں ان کے جرم میں کیوں پکڑتا ہے؟ وہ جرم جو ہم نے نہیں غلط کار لوگوں نے کیا. دیکھو اس طرح ہم اپنی نشانیاں کھلے طور پر پیش کرتے ہیں اور اس لیے کرتے ہیں تاکہ لوگ پلٹ آئے. وہی رکھا تھا وہ کم بنی آدم، اور جب تیرے رب نے بنی آدم کی پشتوں میں سے ان کی اولادوں کو نکالا. قرآن کریم کی بہت اہم آیت ہے اور تفسیر کے نقطۂ نظر سے اس کا بہت اہم مقام. اس میں ایک عہد کا تذکرہ ہے جو سارے انسانوں سے لیا گیا. آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلی آیات میں اس عہد کا تذکرہ تھا جو بنی اسرائیل سے لیا گیا تھا. بنی اسرائیل سے ایک عہد پہاڑ طور کو اٹھا کر ان کے اوپر، اور ان سے ایک عہد لیا گیا تھا اس کی اللہ تعالیٰ نے تفسیر پھینکی تھی پچھلی آیات میں، جس کا پہاڑ ان کے سروں پر مسلط تھا اور اللہ نے عہد وفاداری ان سے لیا. یہ عہد ہر قوم سے لیا گیا ہے، ہر قوم سے لیا جاتا ہے، اور یہ عہد انبیاء اکرام سے بھی لیا گیا ہے. ایک عہد وہ بھی ہے جو ہمارے کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے کلمہ طیبہ پڑھ کر، یہ ساری قومیں کرتی آئیں. لیکن اللہ تعالیٰ یہاں ایک عمومی عہد کا تذکرہ فرما رہا ہے جو ہم میں سے ہر ایک سے لیا گیا ہے، یہ کسی خاص قوم سے نہیں یا کسی خاص طبقے سے نہیں، بلکہ ہر قوم سے لیا گیا ہے، ہر انسان سے لیا گیا ہے. اس عہد کو جس کو عہد الگ کہا جاتا ہے، جو ہماری فطرت میں اللہ تعالیٰ نے بیج کی طرح بو دیا ہے، ہم نے چہرے کی فطرت سے، ہمیں یاد نہیں ہے، ہم جانتے نہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہم میں سے ہر شخص سے عہد لیا ہے، ایک عہد لیا ہے، اور اس عہد کا ہم نے اقرار کیا ہے ہماری اپنی پیدائش سے پہلے بھی. اس کی طرف اس آیت میں پورا واقعہ بیان کیا گیا ہے، پورا تذکرہ، اور اس کو سمجھنا ہمارے لیے بہت ضروری ہے، اس لیے کہ تمام مذاہب کی بنیاد جو ہے حقیقت میں اسلام کے نزدیک یہ وہی بیج ہے جو اللہ نے یوم الفت میں ہمارے دل میں بویا ہے، وہی تمام مذاہب کی بنیاد. تو قرآن کریم اس بات کو شروع کر رہا ہے، وہ اس لفظ اس کے ساتھ شروع کر رہا ہے جو کسی یقینی واقعے کو بیان کرنے کے لیے آتا ہے، کوئی واقعہ جو یقینی طور پر ہوا ہو. آپ کو یاد ہے کہ نہیں، اس سے کوئی بحث نہیں، لیکن ایک واقعہ اگر یقینی طور پر پیش آیا ہے تو عربی میں لفظ اس کا استعمال کیا جاتا ہے. اور یہاں ضمیر خطاب بولی گئی ہے، یعنی جب تیرے رب نے بنی آدم کی پشتوں میں سے نکالا. تو تیرے سے مراد کون؟ کیا اس سے مراد حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم ہے؟ لیکن یہ عہد تو ہر انسان سے لیا گیا تھا، تیرے رب نے. اور اگر سارے انسان مراد ہیں تو جمع کر سے لانا چاہیے تھا کہ اے انسانوں جب تمہارے رب نے، لیکن یہاں ضمیر خطاب ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر انسان کو الگ الگ خطاب کرنا چاہتا ہے، مجھے آپ کو ہر شخص الگ الگ، بحیثیت انسان، یعنی بحیثیت پوری انسانیت کو نہیں بلکہ انسانیت کے جتنے افراد ہیں ہر فرد کو الگ الگ اللہ تعالیٰ یہ خطاب کرنا چاہتا ہے، اس کی اہمیت کا اندازہ سے لگا ہے. تو ضمیر خطاب واحد کی بولی گئی، یعنی جو ایک شخص کی بولی جاتی ہے، جب تیرے رب نے، یعنی اے انسان جو تو سن رہا ہے، تو جو سامنے بیٹھا ہے،
तुझसे अल्लाह ताला ये पूछ रहा है, तुझसे अल्लाह ताला ये कह रहा है कि जब तेरे रब ने निकाला था बनी आदम की पुश्तों में इंसानों को, तो पहले तो आप एक सरसरी सी तफसीर सुन लेंगे तमाम आयात की, और उसके बाद ये अहद क्या है, क्यों है, इसका फायदा क्या है, हमें जब याद ही नहीं है तो इसका नतीजा क्या है, इसका सबूत क्या है कि हमसे लिया गया था अहद अलग, ये सब कुछ क्या था, अल्लाह ताला ने किसे अहद लिया, कहाँ लिया, फायदा क्या है इसके लेने से, और इसकी अहमियत क्या है हमारी जिंदगी में, ये तो मैं बाद में इंशाल्लाह आपको बताऊंगा, पहले आप एक सरसरी सी तफसीर इन आयात से सुन। वैज अखजा, जब तेरे रब ने अहद लिया, ए इंसान, ए मुखातब, तू जो इस आयत को सुन रहा है, यकीनी है यह वाकया क्योंकि लफ्ज़ अल्लाह का इस्तेमाल करवा है, पैदा किया अल्लाह ने तेरे रब ने मिन बनी आदम, आदम की पुश्तों में, जो वाकया है वो मुख्तसर सा ये है जो हदीस में बयान हुआ है कि अल्लाह तबारक तआला ने हजरत आदम की पैदाइश के बाद जब जमीन पर उनको उतारा तो तमाम बनी नौ इंसान जितने क़यामत तक पैदा होने वाले थे सारे के सारे उनकी पुश्त से पैदा किए गए, और सारे इंसान अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने खड़े किए, और अल्लाह ताला ने उन सबसे पूछा कि ऐ इंसानों, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं, उस पर सारे लोगों ने इकरार किया कि हाँ ऐ परवरदिगार तू हमारा रब, जिस पर अल्लाह ने फरमाया कि आज ये है जो तुम मेरे सामने कर रहे हो, मैं इस जमीन आसमान को उसके गवाह बनाता हूँ, और मैं तुम्हारे बाप आदम को उसके गवाह बनाता हूँ, तुम खुद उसकी गवाह, ये अहद जो है तुमसे लिया जा रहा है, ये अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, और उसके बाद सारे बनी नौ इंसान आदम की पुश्त में वापस कर दिए गए और पैदा हो रहे हैं हम। वो अहद हमारे शऊर में नहीं लेकिन हमारे लाशऊर में पैवस्त, वो हमने किया है अल्लाह ताला से, हमें से एक फर्द ने किया है। तो ये वाकया है जिसकी तरफ अल्लाह ताला इसमें इशारा फरमा रहा है। हम सब की पैदाइश से पहले, ये तो हमारी पैदाइश निशानी है जो अब हो रही है, एक बार हम पहले भी पैदा हो चुके हैं जो हमें याद नहीं, और उस पैदाइश में हमने अल्लाह से अहद किया था, हम सब ने अहद किया था, मोमिन काफिर मुशरिक सब ने अल्लाह के सामने इस बात का अहद किया था कि ऐ परवरदिगार तू हमारा रब, खाली अल्लाह के अल्लाह होने का अहद नहीं किया था कि तू हमारा अल्लाह है या तू हमारा खालिक है, सिर्फ ये अहद नहीं किया था बल्कि इसका अहद किया था कि तू हमारा रब है, यानी हमारा मालिक है, हमारे जिस्म जान का मालिक, हमारी जिंदगी का मालिक है। ये अहद अल्लाह के सामने हमें से एक एक शख्स ने किया, क्यों किया है, इसलिए किया है ताकि कोई ये ना कह सके कि मैं इस हिदायत से बेखबर था जो इस्लाम पेश कर रहा था, जो कुरान कह रहा था, जो अल्लाह के रसूल कह रहे थे, ये छुपी हुई चीज है जो ऊपर से हम पर छोपी जा रही है, अल्लाह ताला ये बताना चाहता था ये छोटी हुई चीज नहीं, ये तुम्हारी फितरत की आवाज है, तुम्हारे दिल में इसका बीज बोया गया है, तुमने इसका अहद अल्लाह के सामने किया है, इस अहद को अल्लाह ताला यहाँ याद दिला रहा है। अब इसमें जो हिकमतें हैं और जो मारिफ है वो तो इंशाल्लाह मैं बाद में बयान करूंगा, लेकिन तफसील से आप इस वाक्य को समझिए। अल्लाह ताला ने यह अहद दिया है और बनी आदम मिन ज़ुहूरिहिम, हदीस तो ये कहती है कि आदम की पुश्त में से पैदा हुए, कुरान करीम कह रहा है कि बनी आदम की पुश्त से पैदा, अखद रब्बुका मिन बनी आदम, यानी बनी आदम की पुश्त से पैदा हुए, मिन बनी आदम, आदम की पुश्त से नहीं बल्कि बनी आदम की पुश्त से पैदा हुए, इसका मतलब क्या है। तो हदीस को और कुरान की आयत को अगर हम सामने रखें तो समझ में ऐसा कुछ आता है जैसे जो लोग आदम की पुश्त से पैदा होने वाले थे वो तो आदम की पुश्त से पैदा हुए, और उसके बाद तमाम नस्लें हर एक की पुश्त से जिसको पैदा होना था वो इसी तरतीब से वहां पर सब पैदाइश हुई। आदम की पुश्त से वो जो आदम के अपने हकीकी सुलभी बेटे बच्चे थे, और फिर उनकी पुश्त से जो पैदा होने वाले थे, फिर उनकी पुश्त से जो पैदा होने वाले थे, ये सारा अमल एक बार की वहां दोहराया पूरा का पूरा अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने। यानी अगर मेरे कोई पैदाइश, यानी मेरे कोई औलाद हुई है तो वो वहां पैदा हुई, और मैं किसी अगर पैदा हुआ हूं तो मैं वहां पैदा, जिस तरह ये सारा अमल जिस तरह से पैदा होना था, जिसको जिसकी पुश्त से पैदा होना था, वो अमल सारा का सारा दोहराया। हदीस कहती है हजरत अबू दर्दा की जो हदीस है, इस बारे में बहुत सी हदीस है, अभी जो मैंने आपको सुनाई है ज़ुबैर ने कहा कि हदीस थी, और हदीस अबू दर्दा कहती है जो उसकी पूरे वाक्य की तस्वीर बताती है, अजीब सी बात लगती है कि सारे इंसान पैदा कैसे हो गए और खड़े कैसे हो गए अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुजूर, इतनी बड़ी तादाद, और सबने अहद कैसे कर लिया, और फिर अल्लाह ताला ने अपने रब होने का अहद उनसे करा कैसे लिया, खुदा की रुबूबियत का कोई मुशाहदा उनके सामने आया नहीं, अल्लाह ने उनकी कोई तरबियत की नहीं, वो तो अभी पैदा ही हुए हैं, अभी जमीन और आसमान, अभी तो उनकी जिंदगी गुजरी नहीं, खुदा की रुबूबियत के नज़ारे उन्होंने देखे नहीं। अब खुदा को रब मानना और उनसे अहद लेना, इकरार कराने का मफहूम क्या है, अगर क्यों लिया गया उनसे अहद, और वहां क्यों पैदा हुए हम सारे इंसान,
और कैसे पैदा हो गए आदम की पुश्त में इतने बहुत। तो हबुदा की हदीस ये है कि इंसान उस वक्त जो पैदा हुए वो जिसमें सगीर के साथ पैदा हुए। आपने तस्वीर दी जैसे छोटी क्यूज, बहुत छोटी क्यूज, यही इस तरह से हम पैदा हुए। जुर्रियत उसको ही कहा जाता है अरबी में, जुर्रियत उनके माना पैदा करने के आते हैं। जुर्रियत यानी वो सारे लोग जो बजरिए आदम पैदा किए गए, वो सारे के सारे वहां इकट्ठे किए गए थे। तो हबुदा की हदीस में लफ्ज इस्तेमाल किया गया है कि जैसे छोटी चोटियां होती है। जाहिर है छोटी चोटी से छोटा कोई जानवर, कोई चीज, कोई मिसाल थी नहीं, उन्होंने ये बात की। लेकिन आज हम इसको समझ सकते हैं कि क्या आज की साइंस की बात पर तस्लीम करती है कि इंसान का जो एक बार का मात्रा है मंजिया या जो स्टार चार्ज एक बार आदमी होता है उसमें इतने स्पर्श होते हैं कि उससे अरबों इंसान पैदा होते हैं। सिर्फ एक बार के, एक बार जो आदमी फारिग होता है तो उसमें करोड़ अरबों इंसान पैदा हो सकते हैं, सारे जिंदा इंसान होते हैं। एक एक जिंदा होता है जितने भी स्पर्म होते हैं वो सारे सारे जिंदा होते हैं, उनमें से सिर्फ एक भटक कर माँ के रहम में चला जाता है और वो बच्चे तैयार कर देता है। यानी हर इंसान में ये सलाहियत है कि पूरे कुर्रे अर्ज पर जितने इंसान है तो इतने इंसान वो एक बार में पैदा कर सकता है। तो हम समझ सकते हैं कि सारे जी रूह जिस्म के साथ वो स्पर्म जिंदा कर दिए गए थे खुदावंद रब्बुल आलमीन के हुजूर, अक्ल शऊर अता कर दिए गए थे, वो सारे के सारे जो यहाँ पर जाय हो जाते हैं और रायगा हो जाते हैं। जिसको हजरत अबू दर्दा जिसमें सगीर कह रहे हैं, बहुत छोटा जिस्म कह रहे हैं, खाली रूह नहीं है बल्कि वो जिस्म है, जिसे स्पर्म खाली रूह नहीं होती है बल्कि जिस्म के साथ होता है। जिस तरह हम सब खुदावंद रब्बुल आलमीन के सामने हमारे सारे स्पर्म जिंदा कर दिए गए और अक्ल शऊर की दौलत हमें अदा कर दी गई और हमने अल्लाह रब्बुल आलमीन के सवाल को सुना और हमने वो जवाब दिया और वो जवाब हमारे शऊर में नहीं बल्कि हमारे लाशऊर में इंजेक्ट कर दिया गया, हमारे लाशऊर में। ये मैं अभी आपको बताऊंगा शऊर क्या होता है और लाशऊर क्या होता है। वो हमारे लाशऊर में अल्लाह ताला ने बो दिया उसको, ये सारा पूरा वाकया है। वही अखज़ रब्बुक मिन बनी आदम, आदम की पुश्तों बेटों की पुश्तों से पैदा किए गए, ज़ुर्रियतहुम उनकी ज़ुर्रियतें, ज़रकुन के माना पैदा करने वाले, ज़ुर्रियत वो सारे लोग जो पैदा किए गए आदम के वास्ते से, वो पुश्तों से पैदा किए गए। वह अशहदहुम अला अन्फुसिहिम, और अल्लाह ताला ने उनको गवाह बनाया खुद उनके वजूद के ऊपर, उनके वजूद ही को गवाह बनाया उनके ऊपर। और पूछा अलग तो बेवकूम कि क्या मैं तुम्हारा मालिक नहीं हूँ। इकरार इस बात का कराया गया था कि मैं तुम्हारा मालिक हूँ, इसका नहीं कि मैं तुम्हारा खालिक या पैदा करने वाला हूँ। सिर्फ खालिकियत का इकरार नहीं या अल्लाह होने का इकरार नहीं। इसका मतलब ये हुआ कि महज अल्लाह को अल्लाह मान लेना या उसको ईश्वर मान लेना ये नहीं है वो तकाजा फितरत जो हमारी फितरत में बोया गया है, बल्कि हमारा तकाजा फितरत यह है कि हम अल्लाह को रब यानी अपना मालिक माने, मालिक माने, तमाम जिस्म जान का मालिक, जिंदगी का मालिक, जज्बात का मालिक। इसका अहद अल्लाह ताला ने हमसे कराया, हमारी पूरी सरगर्मियों, हमारी पूरी तमाम जितनी भी चीजें हैं जिंदगी गुजारने के जो जाब्ते जो उसूल हैं, हर चीज अल्लाह हमारा मालिक है। इस बात का अहद ना कि ये कि मैंने सिर्फ तुमको पैदा किया है, अलग तो बेखालिकुम नहीं था अल्लाह ताला ने, अलग तो बेवकूम ये पूछ क्या मैं तुम्हारा मालिक नहीं हूँ, होल सोल तुम्हारा मालिक नहीं हूँ मैं। कालू बला, उन सबने कहा कि यकीनन यकीनन तू हमारा मालिक। बला शऊर की दौलत, जब खुदा ने उनको जिस्म अता किया रूह के साथ थी, तो शऊर और अक्ल भी थी इस बात की कि वो अल्लाह ताला के सवाल को समझें और उसको जवाब दे सकें। और ये शऊर भी अल्लाह ताला ने अता किया कि ये जान सकें कि जिस अल्लाह ने हमको आदम से वजूद में लाया है, हमको पैदा किया है, और जो हमसे बात कर रहा है, जो हमसे सवाल कर रहा है, और कायनात में दूसरा कोई मालिक दिखाई नहीं दे, तो यही हमारा हकीकी मालिक है जो हमें आदम से वजूद में लाया है। और अपनी मौजूदियत और अपने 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 जिस्म के अंदर जो तवाज़ुन उन्होंने देखा और तमाम ज़रूरियात देखी, ये पूरा मुकम्मल एक मशीन की तरह है। तनूरीहिम आयातिना फिल आफ़ाक़ी वफ़ी अन्फुसिहिम, हमने उनके नफ्स ही में उनको अपनी निशानियाँ दिखाई, तो उन निशानियों की बिना पर उन्होंने पहचान लिया कि ये सवाल करने वाला ही दरहक़ीक़त हमारा मालिक। और उन्होंने इक़रार किया कि हाँ तेरे अलावा कोई हमारा मालिक नहीं। क़ालू बला शहीदना अला अन्फुसिना, हम खुद इस बात की गवाही देते। तो ये है पूरा एजाला, कालू बला शहीदना हम देते हैं अन तकुलू यौमिल क़ियामत, ताकि तुम कल क़ियामत में यूं न कह सको इन्ना कुन्ना अन हज़ा गाफिलीन, कि ऐ खुदा हमें तो सारी बात की खबर ही, कल क़ियामत में तुम यूं न कह सको कि ऐ खुदा हमें इस सारी बात की खबर ही न थी। इसका मतलब ये हुआ कि अगर खुदा की किताबें भी ना आती, अगर खुदा के रसूल भी ना आते, अगर खुदा की हिदायतें भी नाजिल न होती, तब भी इंसान के पास खुदा के साथ किसी को शरीक करने का कोई जवाब नहीं था, क्योंकि खुदा महज इस अहद की बिना पर यह सवाल करेगा कि कल को आप क़यामत में ये नहीं कह सकते कि आप अहद कर सकते।
तो ये पूरा वाकया, अब उन सवालों को आप लीजिए कि आखिर यह अलग क्या है, क्यों है, किस लिए, इसका फायदा क्या है, हमें याद नहीं कि इसका नतीजा क्या है, और इससे हमें कायल करने का मतलब क्या है, जो हमें याद ही नहीं है, क्या सबूत है कि यह ढंग से लिया गया है। ये सारी बातें जो पैदा होती उनको आप ऐसे कर दीजिए। पहली बात तो ये कि अहद अलग क्या है, वजह क्या है, क्यों लिया गया, ये जरूरत क्या है, क्या चीज़ है यह अहद अलग। तो इस बात को हम यहाँ से शुरू करते हैं कि हकीकत में अल्लाह तआला जो है वो खालिक कायनात है और मालिक कायनात है। जाहिर बात पूरे जमीन व आसमान चांद सितारे सैारे उसने बनाए, हमें किसी चीज के बारे में उसे सवाल करने का हक ही नहीं, कोई सवाल करने का हकीकत हमें कोई हक नहीं किसी भी किस्म का। ये मेज है, इसको हम चाहे तोड़े, जलाए, फेंके, कुछ भी करें, जो चीज हमने अपने हाथ से बनाई है, हम उसको कुछ भी करें, उसका हमें मुकम्मल हक हासिल, और हमसे पूछने का हक नहीं है उस चीज को जो हमारी मखलूक है। कैसा क्यों, जब खुदा मालिक हकीकत और खालिक कायनात है तो उसे हर बात का हक है, उसे इस बात का भी हक है कि चीज को चाहे दो दफे फेंक दे, उसको चाहे जन्नत अदा कर, उसे इस बात का भी हक, हक खालिक होने की हैसियत से और मालिक होने की हैसियत, और उसके किसी फेल के बारे में उससे कोई सवाल नहीं किया जा सकता हकीकत। लेकिन अल्लाह ताला ने महज अपने फजल करम से ऐसा किया कि उसने अपने इस हक का इस्तेमाल नहीं किया, बल्कि उसने एक निज़ाम बनाया है जजा और सजा, ये काम करोगे तो इनाम मिलेगा, ये काम करोगे तो तुमको सजा मिलेगी। ये उसने अपने इस हक का इस्तेमाल नहीं किया है मालिक होने का, बल्कि एक जजा और सजा का निज़ाम बना किया, एक जाब्ता बनाया है, और इनाम भी एक जाब्ते के तहत है और सजा भी एक जाब्ते के तहत है। अल्लाह के खुदा पर कौन जाब्ता लागू करेगा, जाब्ते जो लागू किए जाते हैं, कोई बड़ी ताकत छोटी ताकत पर जाब्ते लागू करती है, हुकूमत आवाम पर जाब्ते लागू करती है, खुदा से बड़ी ताकत कौन है जो खुदा पर जाब्ता लागू करेगी। लेकिन खुदा ने यह जाब्ता खुद अपने रहम करम से मुतय्यन करवाया है कि इस अमल के बदले में जजा दूंगा, इस अमल के बदले में सजा दूंगा, ये उसका पहला फजल व करम। अब उस जाब्ता बनाने के बाद भी अगर अल्लाह ताला किसी को दोजख में फेंकना चाहे तो उसके लिए अल्लाह का बयान काफी है, जाहिर बात है उसका इल्म हकीकी काफी है, अल्लाह को हर बात का इल्म है, वो खुद जानता है किसने मेरी कब नाफरमानी की, किसने कब मेरी गुस्ताखी की है, किसने कब मेरे अहकाम को ठुकराया है, किसने कब मुझको फरामोश किया है, ये अल्लाह को खुद अच्छी तरह से मालूम है, उसे किसी की बारगाह में कुछ साबित करने की जरूरत नहीं। लेकिन उसका मजीद फजलो करम है कि पहले तो उसने आमाल को एक जाब्ते के तहत मुकर्रर किया कि इसका इनाम होगा और इसकी सजा होगी, और मजीद फजलो करम यह है कि एक निज़ाम अदालत ने खुदा ने मुरक्कब किया, गवाह रखे किरामन काफिदीन रखे हैं जो आपके एक अमल को लिख रहे हैं, गवाही जमीन देगी, तमाम आपका माहौल देगा अल्लाह के हुजूर, वहां पर एक अमल आपका रिकॉर्ड किया जा रहा है जो बारगाह रब्बुल इज्जत में क़यामत के रोज आपके सामने पेश किया जाए, ये सारे सबूत आपके खिलाफ गुजार किए जाए ताकि आप खुद कहें कि हाँ हम बैठे, और ये कि हमें सजा देने का फैसला जो है ये सफर है। हालांकि अल्लाह को कोई सबूत गुजारने की जरूरत नहीं और कोई साबित करने की जरूरत नहीं, कोई फरिश्तों की जरूरत नहीं, कोई मुनकर नकीब की जरूरत नहीं, किसी चीज की जरूरत नहीं। वो कह देता कि तुमने ऐसा ऐसा किया, यही बहुत है कि मैंने निज़ाम बना दिया था एक सजा और सजा का, यही बहुत था कि मैंने खुद को जो है अमल से रखा था मजार, हालांकि मेरे पर कोई जाब्ता लागू नहीं होता। लेकिन उस जाब्ते के साथ साथ उसने एक अदालत का जाब्ता भी मुकर्रर किया, खुद ही उसूल, खुद ही गवाह, सब कुछ मुकर्रर किए, आप तो गवाह देंगे, फिर से मुकर्रर किए, आपके अमाल, आपके अज़ा जवारे, आपके जिस्म, माहौल, जमीन का जर्रा जर्रा आपके हाथ पैर, खुद गवाही आपके खिलाफ दे रहे हैं, आपके एक अमल लिखा हुआ है, और फिर अमाल को आपके महफूज रखा है अल्लाह ताला ने, जो बात आप सोचते हैं, जो लफ्ज आप कहते हैं, जो अमल आप करते हैं, सबकी पूरी फिल्म आपको दिखा दी जाएगी, हम तुम्हारी आंख से भी तुमको दिखा दें ताकि ये न कह सको कि ये सब एक तरफा बात। तो दूसरा मजीद फजलो करम यह है उसका कि उसने सजा में अदालत में मुरतब किया, हालांकि वो किसी जज के फैसले का पाबंद नहीं था और उसको कोई गवाह बनाने की जरूरत नहीं। और तीसरा फजलो करम उसका यह है कि उसने निज़ाम अदालत के साथ साथ एक तरबियत का निज़ाम भी बनाया, सजा का जरूर किया है और वो चाहे तो सजा दे सकता है और सजा के सबूत का भी उसने इंतजाम किया है, लेकिन तीसरा इंतजाम उसने ये भी किया है कि सजा कहीं इंसान को हो न जाए, कहीं इंसान को हो न जाए, ये सबकत का उसने निज़ाम, तरबियत का निज़ाम भी उसने अदा किया, बचाओ इंसान को कहीं ये सजा कमजोर गई, जहां तक हो ये बच जाए सजा से, ऐसे इंतजाम अल्लाह का बाप होता है बच्चे से के लिए कानून बना देता है, तुमको स्कूल जाना है, तुमको मदरसे जाना है, और वहां पर जाकर के अगर तुम टाइम पर नहीं पहुंचे तो तुम्हें हम सजा देंगे, ये बना देता है, 8 बजे अगर तुम स्कूल नहीं पहुंचे तो हम तुम्हें सजा देंगे, ये कानून वो बना देता है, लेकिन चूंकि बाप है
उसकी शफ़क़त की बिना पर 6 बजे बच्चे को खुद ही उठा भी देता है, खुद ही उठा भी देता है कि कहीं 8 बजे ये बच्चा पहुंचे ना पाए और कहीं मेरी बताई हुई सजा का मुस्तहिक ना हो जाए। तो खुदा ने पहले तो एक निज़ाम बनाया अमल, और फिर सजा को साबित करने के लिए शहादत और अदालत का निज़ाम बनाया, और फिर उससे भी बचाने के लिए खुदा ने तबीयत का इंतजाम ये फरमाया कि अल्लाह ताला ने रसूल भेजे, किताबें भेजी ताकि आपको सही और गलत बताएं, ताकि कहीं वो सजा आपको मिल ना जाए। रसूल भेजे, किताबें भेजी, तमाम हक और बादल की निशानी और अलामतें कायम की, अल्लाह ने अपने वजूद को पहचानने के लिए जमीन और आसमान ये सब ये चांद जो आपके सामने निकला हुआ है, दलील शहादत इस बात की चिराग को जलाया जो रात में चांदियां बखेर रहा है, ताकि आप भटकने न पाए, ताकि अपने खुदा को आप पहचान लें, कहीं खुदा के मुस्तहिक न हो जाए, अपने मालिक हकीकी को आप जान लें, पत्ता पत्ते पर खुदा की कुदरत की दास्तान की आफाक में अंतुस में खुदा की जिस्म के अंदर लिखी हुई है, अल्लाह ने सारे रखे हैं, सारे इंतजाम रखे हैं। फिर भी चूंकि शैतान पहचाने के लिए आपको मौजूद है और आपके पास कोई पॉइंट कोई ट्रिप कार्ड होना चाहिए शैतान के मुकाबले में, शैतान से जीत के लिए कोई पहलू होना चाहिए, उसके लिए अल्लाह ताला ने ईमान का बीज आपने एक शख्स के दिल में बो दिया। सादा फ्लैट नहीं है, दिल में पहले ईमान बोया है, शैतान को उस ईमान को उखाड़ना पड़ता है। ये नहीं कि आप असहाय हैं बिल्कुल, आप बीज ईमान का खुद बोएंगे शैतान से लड़कर, ऐसा नहीं है। बीज से ईमान का अल्लाह ने खुद ही बो दिया आपके दिल में, आपको तो सिर्फ उसकी हिफाजत करनी है, ये उसका आखिरी फजल करम है और यही वो इनाम है जो अल्लाह ने योम अलस में हमारे दिल, यानी ईमान हमारे दिल में बो दिया गया। ईमान हमें अपने आप लाना नहीं है, ईमान ऑलरेडी मौजूद है हमारे, पहले चिराग जला हुआ है, जलाना नहीं, इसको सिर्फ हवाओं से बचाने की बात महज। ये अल्लाह ताला ने शैतान के मुकाबले में जीत का एक पहलू आपको दिया कि आपके दिल में ईमान के बीज खुदा ताला ने डाल दिया, जिसका आपको एहसास नहीं है, लाशूर में डाला है आप। ये मैं अभी आपको बताऊंगा कि लाशूर में डालने से क्या फायदा होता है, इस बीज इसका आपको एहसास नहीं, लेकिन एहसास नहीं है आपके दिल में है वो ईमान का बीज, दिल में है हर इंसान के दिल में वो ईमान का बीज है। मालिक हकीकी की तलब एक एक पेशानी में सजदा करवा रहा है अल्लाह ताला, ये उसका एहसान है जिसने दिल में हमारे एक चिराग जलाया अल्लाह ताला, शैतान से ताकि हम मुकाबला कर पाए, वरना उसके मुकाबले में हम ये पौधा लगा नहीं सकते, वो हमारे हाथ पकड़ लेता, लगाने नहीं देता, हमें सिर्फ इतना ही काम सौंपा है कि उसको हम बचा लें शैतान के हवा अल्लाह ताला। तो हमारे दिल में एक एक फर्द के दिल में थोड़ा सा आज मुझे फलसफा बयान करना पड़ा, लेकिन आप इसको सुन लें ताकि आगे आपको बहुत काम आए। ये हमारे दिल में अल्लाह ताला ने ईमान का बीज बो दिया है, और अगर हमको नजर नहीं आ रहा, अगर वो अहद हमको याद नहीं है, जिसका ये मतलब नहीं कि वो अहद क्या लिया नहीं गया है, इसका ये मतलब नहीं है। हम में से हर आदमी बोलना जानता है, आप बोलना जानते हैं, मैं बोल रहा हूँ, लेकिन क्या हम में से कोई बता सकता है कि मुझे जो है फुला चीज का नाम सबसे पहले किसने सिखाया? हमें कोई नहीं जानता। मुझे मेज को मेज कहना किसने सिखाया था? कुर्सी को कुर्सी कहना किसने सिखाया था? पेड़ को पेड़ कहना किसने सिखाया था? किसने कौन सा लफ्ज मुझे सिखाया था? ये हमें से कोई नहीं जानता है, लेकिन आज हम बोल रहे हैं, ये इस बात का सबूत है कि किसी ने सिखाया जरूर था। कब सिखाया था हमें याद नहीं, कौन सिखाने वाला था ये हमें याद नहीं, कोई सिखाने वाला था जरूर, तभी तो हमको याद है, तभी तो हम बोल रहे हैं, तभी तो हमारी जबान पर लफ्ज आता है। यूं ही अहद हमें याद नहीं कब लिया गया, किसने लिया, कहाँ लिया, लेकिन लिया जरूर गया, उसकी निशानियां मौजूद है। ये क्या है अभी आपको बताता हूँ, लेकिन निशानियां मौजूद है, अहद लिया जरूर गया। दरख्त का बीज नजर नहीं आता, लेकिन दरख्त तो उसकी अलामत होता है कि दरख्त में बीज जरूर बोया गया था, तभी तो दरख्त निकला है, तभी तो दरख्त निकला है। ये बीज जो ईमान का बोया गया है, इसका दरख्त तो हर दिल हर जिंदगी पर निकला हुआ है। आखिर क्या वजह है कि इस दुनिया के 6 अरब इंसान सारे के सारे खुदा पर यकीन रखते हैं? क्या वजह है? अकील से तो इंसान हमेशा लड़ता है, झगड़ता है, खुदा के वजूद में किसी को कोई शक क्यों नहीं है? खुदा है ये हर दिल में क्यों है? खुदा ही जब कभी कोई मुसीबत कोई दुख आती है, आदमी उस अंधे से खुदाई की तरफ क्यों जाता? जब सारे सहारे टूट जाते हैं, खुदाई को क्यों पकड़ता? वो भी चंद पागल जो खुदा का इनकार करते हैं, उन पर भी जब कोई मुसीबत आती है, वो खुदाई का नाम क्यों पुकारते? की वजह क्या? सारी दुनिया जो है अल्लाह ही को ईश्वर के नाम से, कि गॉड या किसी भी नाम से, खुदाई को क्यों मानती है? यहाँ तक कि कम्युनिस्ट लोग जो ये कहते हैं कि हम खुदा के वजूद में शक करते हैं, वो भी जब किसी मुसीबत में आते हैं तो क्यों कहते हैं कि अब तो हमें खुदा से दुआ करनी चाहिए? प्रोसेस ने भी कही ये बात, इस करण ने भी कही ये बात, हमको खुदाई से दुआ करनी चाहिए। क्यों आखिर खुदा हर एक को मुसीबत में याद आता है? इसीलिए कि दिल में छिपा हुआ है,
अरे दिल में क्या है? इसीलिए तो इंसान वो सजदा बे इख्तियार जो अल्लाह के लिए तरफ रहा है हमारी पेशानी में, तभी तो आदमी कहीं झुका फिरता है इधर उधर, कभी पेड़ की जड़ में, कभी गाय के आगे, कभी पत्थर के आगे, कभी कौम वतन के आगे, क्या अंदर एक सजदा है जो बीज बोया हुआ है वो कहीं ना कहीं तो फूटना चाहता है, फूट रहा है। हमने रास्ते रोक दिए हैं सही रास्ते, तो वो गलत राहों से फूट रहा है, लेकिन फूट रहा है, हर दिल में है। इसलिए हर एक का खुदा को यकीन है। हम देखे कोई देखिए लिखा है वी बिलीव इन गॉड, हम खुदा में यकीन करते हैं, तमाम दुनिया खुदा में यकीन करती है, खुदा को मानती है। खाली अकीन की अगर बात होती तो इख्तलाफ होता ना जाने कितना, आधे मानते आधे नहीं मानते। हर इंसान का दिल अंधे से खुदा पे यकीन क्यों करता है जिसको देखा नहीं है? इंसान तस्लीम क्यों करता है? मुसीबत में क्यों त्यागे सर खींचता है? क्यों त्यागे हाथ फैलते? इस बात की अलामत है वो बीज हमारे दिल में बोया हुआ है वही मतलब। और ये यही जाहिर होता है तमाम चीजों के अंदर। फिर ये नेकी और बदी का जो शऊर इंसान के दिल में है, क्यों डरता है आदमी गुनाह करते हुए? कौन किसका डर लगता है उसको? बुराई से डर क्यों लगता है आदमी को? क्यों जानता है आदमी उसकी अच्छी है उसकी बुरी? दिल उसका क्यों बता देता है कि हाँ ये गलत है? किसी को खत्म करना, किसी को धोखा देना, किसी के साथ बेईमानी करना, झूठ बोलना, किसी को धक्का देना, ये गलत है? आदमी को दिल अंदर से क्यों पुकारता है? क्या वजह है? चाहे वो हालात के अंदर हालात के झक्कड़ों में भूल जाए भूल पड़ जाए उसी ईमान के ऊपर, लेकिन ईमान आदमी के दिल में हर एक चीज मौजूद है। लखियार को याद नहीं है कि मैंने किससे क्या क्या पढ़ा, लेकिन कहा जरूर भूल गया किसने मुझे क्या क्या सिखाया लिखना पढ़ना, लेकिन जाहिर पढ़ा लिखा जरूर है। मुझे याद नहीं वो अहद कहाँ कब लिया गया, लेकिन हमारी जिंदगी में हमारे इतकादात में हमारे रुझान में वो थिरकता है। इसका मतलब ये वो लिया जरूर गया है, वो ईमान का बीज हमारे दिल में बोया जरूर गया। इसका मतलब ये होता है एक एक अमल में एक एक अकीद में हमारी एक एक चीज में जाहिर होता है ये चीज है। और वो किस तरह लिया गया है, इसका पूरा वाक्य क्या है, उसकी हदीस में तस्वीर भेजी गई है। मुख्तलिफ हदीस है, हदीस अबू दर्दा है, और हदीस जो है हजरत यानी सही सहाबा से रिवायत। तो इसकी शक्ल क्या है पहले इसको भी समझे। तखलीक कायनात खुदा का एक मनसूबा है, मैं आपको पहले बता चुका हूँ, यानी खलीफा की तस्वीर में तफसील से मैंने आपको बताया, ये अल्लाह का एक मनसूबा है। और मनसूबे के तहत अल्लाह तबारक व तआला ने पूरी कायनात को पैदा किया। तो पहले यहाँ आदम ही जमीन की खिलाफत के मुस्तहिक है, और हम तो बारी ताला सिर्फ तस्दीक करते हैं और तकदीर करते हैं, लेकिन जमीन की खिलाफत के मुस्तहिक है जनाब आदम अलैहिस्सलाम। ये फरिश्तों ने बोला ऐलान और एतराफ किया और सजदा किया आदम के सामने, जैसे बादशाह के सामने नजर पेश की जाए उसकी बादशाही का एतराफ करने के लिए, ऐसे आदम के सामने सारे इंसानों ने सजदा किया, यानी इंसान की खिलाफत और बादशाही का एतराफ किया। ये जमीन के हवाले से इसके बाद अल्लाह ताला ने सारे इंसानों को इकट्ठा किया, पहले सारे फरिश्तों को इकट्ठा किया और फिर सारे इंसानों को इकट्ठा किया। खिलाफत का पूरा यानी जो दुनिया के नजर का इलाज था उसको बर्पा करने से पहले सबको इंसानों को इकट्ठा कर लिया अल्लाह ताला ने। जैसे कोई क्रिकेट की टीम खेलने से पहले एक जगह इकट्ठी कर ली जाती है, पहले इकट्ठी कर ली जाती है, एक लाइन में खड़ी होती है और उसके बाद खेलने के लिए छोड़ दिया जाती है। तो अल्लाह ताला ने सारे इंसानों को पहली बार इकट्ठा कर लिया, जाओ अब हम तुम्हें जमीन में भेज रहे हैं, जमीन में अपने फराइज को अंजाम दो, खलीफा बना करके भेज रहे हैं। और ये अहद ले लिया, जैसे कोई भी पार्लियामेंट का सेशन होने से पहले अहद ले लिया जाता है, सबसे अहद ले लिया कि मैं तुम्हारा रब हूँ, मैं तुम्हारा मालिक हूँ और मेरे बताए हुए रसूलों के मुताबिक ये कार्य खिलाफत चलाया जाएगा। और उसके बाद सारे इंसान चले गए अपने अपनी जमीन पर काम करने के लिए, जैसे तुमको करना था, हम सब मर जाएंगे दफन हो जाएंगे। अब उसके बाद अल्लाह ताला एक रिपोर्ट लेने के लिए सारे इंसानों को एक बार फिर इकट्ठा करेगा, जिसको यौम हश्र कहा जाएगा। जैसे टीम जीतने के बाद क्रिकेट की पहले खड़ी होती है फिर खेलती है, उसके बाद प्राइज लेने के लिए फिर इकट्ठा खड़ी होती है, वैसे हम मैदान हश्र में एक बार फिर इकट्ठा किए जाएंगे सारे इंसान। ये पूरा है यौम अलग और महशर का पूरा का पूरा, पहले फरिश्ते इकट्ठा किए गए, फिर इंसान इकट्ठा किया गया, फिर सारे खिलाफत में उसको लगा दिया गया जमीन में, और एक बार फिर कारकर्दगी की रिपोर्ट लेने के लिए मैदान में, मालिक तुम्हारा कौन, ये खबर तुम्हारे दिल को दी कि तुम्हारा मालिक कौन है। तुम जरा दिल में झांक कर दिल से पूछते तो तुम्हारा दिल पुकार उठता कि हाँ हमारा मालिक वही है जिसने हमको पैदा किया, जो जमीन आसमान को बना रहा है, जिसने चांद सूरज निकाले हैं, वही हमारा मालिक हकीकी है, कोई हमारा मालिक नहीं। सारे मालिक झूठे हैं, सारे आका झूठे हैं, सारे हाकिम झूठे हैं, सच्चा मालिक सच्चा आका वही है। ये तो तुम्हारा दिल पुकार देगा,
तुम यूँ नहीं कह सकते अब अल्लाह के सामने जाकर ए मालिक हम तो बेखबर थे। बेखबर कहाँ थे, जिस हकीकत की खबर तुम्हारे दिल को थी उससे तुम बेखबर थे। ये अल्लाह तआला जो है इसलिए अल्लाह तआला ने ये बात, अब ये बात अल्लाह ने हमारे शऊर में नहीं रखी है, हमें याद नहीं है, ये बात हमारे लाशऊर में है, यानी हमारा जो जो माइंड होता है उसमें है लाशऊर, इसी में आज के तुम्हारे नसीहत इस बात को जानते हैं। सारे उलूम, हमारे सारे तजुर्बे, हमारी सारी यादें हमारे शऊर में नहीं, हमारे लाशऊर में होती। दुनिया में हम लाखों इंसानों से मिले हैं, हजारों यादें हमारे दिल में हैं, हजारों तस्वीरें हमारे जहन में हैं, न जाने कितने वाकयात गुजरे हैं, न जाने कितने उलूम हैं, न जाने कितने डिक्शनरी के अल्फाज हैं, तजुर्बे हैं जो हमारे शऊर में नहीं है, हमें याद नहीं है, आज हमें पता नहीं है। जब कभी भी जरूरत पड़ती है वो उभर कर हमारे शोर में आ जाते हैं, स्टॉक है हमारे लाइफ शोर, सारी चीजें स्टॉक है। कोई भी आदमी आपको मिलता है तो याद आ जाता है, रहा ये तो वो था, पुलिस स्टेशन पे मुझको मिला था, ऐसी बात कह रहा, सब आपको पूरा वाकया याद आ जाता है, आज वो आपको याद नहीं। कोई बात होगी आपको याद आ जाएगी, आज वो आपको याद नहीं। ख्वाब में आप पिछले होते हैं, शोर में नहीं होते, सब लाशोर में होते हैं, साइंस बात को मानती है, सब हमारे लाशोर में छुपे होते हैं, वो तो जाहिर वक्त जरूर जाहिर होते हैं, वक्त जरूरत जाहिर होते हैं। तो यूं ही ये अहद हमारे शऊर में नहीं बल्कि हमारे लाशऊर में छुपा हुआ है, लाशऊर में छुपा है, शऊर में इसलिए नहीं है, हमारे दिमाग में हमारे सामने जो हमारा दिमाग है शऊर उसमें इसलिए नहीं है कि अगर उसमें ये बात आ जाती और ये अहद हमें याद होता और अल्लाह के सामने रब्बुल आलमीन के हुजूर का ये तसव्वुर हमारे सामने हर वक्त होता तो फिर इम्तिहान की बात नहीं रहती। और यहां पर जब हमें कार्य खिलाफत सौंपा गया है तो यहां हमारा इम्तिहान हो रहा है, इम्तिहान हो रहा है, और जब इम्तिहान है तो इम्तिहान में ये चीज शऊर में नहीं रखनी है, अलबत्ता लाशऊर में रखनी है और हालात से उसको याद दिलाना है, बराबर याद दिलाना है। तो उसी चीज को याद दिलाते हैं अंबिया इकराम, याद दिलाते हैं रसूल, याद दिलाते हैं खुदा की किताबें, याद दिलाती हैं जमीन और आसमान की आयात, याद दिलाती हैं ये चांद सूरज, याद दिलाते हैं अल्लाह हमारा मालिक है, किताबें खुदा की कहती हैं खुदा हमारा मालिक है, उसके रसूल बताते हैं खुदा हमारा मालिक है हकीकी और हकीम हकीकी और आका हमारा है, ये बहती दरियाएं खिलते हुए फूल हमको बताते हैं, वो जो खुशबू पैदा कर रहा है ये सब हमको बताती है, पूरी कायनात ये नज़्म कायनात हमको बताता है, पूरा का पूरा याद दिलाता है। और इसलिए कुरान ने अपना नाम रखा है जिक्र, वंजल्ला इलैका जिक्र, ए रसूल हमने आपकी तरफ जिक्र को उतारा है, जिक्र यानी याद दिलाने वाली चीज, जिक्रा कुरान को कहा गया है, तस्कीर कहते हैं कुरान करीम के जरिए कोई बात समझाने को, यानी याद दिलाना, वही चीज जिसको आपका शऊर भूल गया है कि अल्लाह हमारा मालिक है, उसी को याद दिलाता है कुरान, उसी को याद दिलाती है कायनात। इसलिए अल्लाह कुरान की आयतों को भी आयात कहता है और कायनात की निशानियों को भी अल्लाह ताला आयात कहता है, उसको भी आयात कहता है। ये चीजें भी उसी खुदा को याद दिलाती हैं, कुरान की आयतें भी उसी खुदा को याद दिलाती हैं, ये सब तस्कीर है, याद दिलाने वाली चीजें हैं, ताकि वो अहद जो यहां नहीं है तुम्हारे यहां है छुपा हुआ है उसको तुम याद कर लो, उसे याद रखो, याद आ जाए तुमको, हाँ वाकई लगता तो है कि मालिक उसके अलावा कोई नहीं। और आज ये चीज तुम्हारे शऊर में नहीं है, याद नहीं है तुम्हें, बरोज हश्र ये सब चीजें तुम्हारे सामने कर दी जाएंगी, ये अहद तुम्हारी आंख के सामने आ जाएगा, लाशूर से उठकर उशूर में आ जाएगा, हाँ तुम्हें याद आ जाएगा कि हुआ तो था अहद, और फिर पूरी तुम्हारी जिंदगी की फिल्म तुम्हारे सामने आ जाएगी, वीडियो फिल्म, जो कुछ तुमने किया तब तुम्हें एहसास होगा कि हाँ मैं जब फलां बुराई कर रहा था तो मुझे डर लग रहा था, क्यों डर लग रहा था, इसीलिए तो कि मेरे दिल में अल्लाह बैठा था, जब मेरे पर कोई मुसीबत टूटी थी तो मैं अल्लाह के आगे रो रहा था, इसीलिए तो कि मेरे दिल में अल्लाह बैठा था, मैं उसको मालिक समझता था, फिर तुम्हें ये क़यामत के दिन ये बार बार याद आएगा किसी बेकस को सताते वक्त मेरा दिल अफसुरदा क्यों था, इसीलिए तो कि मेरे दिल में ईमान का चिराग था अल्लाह का, इसीलिए तो था, मैंने कहां कहां अपने दिल को दबाया, मैंने कहां कहां अपने नफ्स के मुतालबात को अपने दिल को ठोकरे मार दी, मेरे दिल ने मुझे हक की तरफ चलाना चाहा लेकिन मैं तासुब के पर्दे उसके ऊपर डाल दिए, मेरे दिल ने मुझको सच राह दिखाई इसलिए कि अल्लाह का ईमान वहां मौजूद था लेकिन मैंने उसके ऊपर अपनी ख्वाहिशात के पर्दे उड़ा दिए, वहां तुमको सब याद आ जाएगा। हां समझा तो रहा था मेरा दिल मुझे, कह तो रहा था मेरा जमीर, सच वही है जो खुदा के रसूल कहते हैं, बात वही है जो अल्लाह की किताब कहती है, आया तो था कभी मुझे याद लेकिन मैं जिंदगी की चमक दमक में ऐसा गुम हुआ मुझे वो बात याद नहीं रही, दिल की वो खिसक खिसक जो है मैं भूल गया, मन ने मुझे समझाया लेकिन मैं भूल गया सारी बात, ईमान मुझे बता रहा था तुम्हारा रास्ता गलत है सही रास्ते पर चलो, पैर बढ़ाए भी पता नहीं क्यों मेरे पैर रुक गए, जमीन की चमक दमक ने रोक लिए, ये तुम्हें सब हश्र के दिन याद आ जाएगा, वो अहद भी याद आ जाएगा, तुम्हारी जिंदगी भी याद आ जाएगी,
ये वीडियो फिल्म जब ऐसे मिला करके देखोगे तो खुदा तुमसे पूछेगा कि बताओ क्या मैंने तुमसे अहद लिया नहीं था, क्या मैं तुम्हारा मालिक नहीं था, क्या दिल में मेरा एहसास तुम्हारे लाशूर में था नहीं, फिर क्यों तुम झटक रहे थे मेरे ईमान को, क्यों आंख मीच लेते थे मुझसे, क्यों जमीर की आवाज को दबा देते थे, क्यों दिल के कहे पर सच राह पर चलते नहीं थे, ये मैं पूछ लूंगा तो तब इंसान क़यामत में खुदा के हुज़ूर ये नहीं कह पाएगा कि अल्लाह हम बेखबर, ये नहीं कह पाएगा, बल्कि यूं कहेंगे वह शहीद वाला अनफुजी मनहुम कानू काफिरीन, इकरार करेंगे हाँ परवरदिगार खता हमारी ही थी, हाँ परवरदिगार खता हमारी थी, तूने तो बीज भी बोया ईमान का और तूने तो रसूल भी भेजे और तूने तो किताबें भी भेजी, हर तरह समझा भी लिया, कायनात को पूरी निशानियां बना के रख भी दिया, एक एक बात बता रही थी कि तू है, सूरज बता रहा था, चांद बता रहा था, बारिशें बता रही थी, पेड़ का एक एक पत्ता बता रहा था, एक एक फूल बता रहा था कि तू है तू, तेरी किताबें तेरे रसूल बता रहे थे कि है तू ही मालिक है, तेरे ही हाथ, हमारी बेबसियां बता रही थी कि हम कुछ नहीं है, न हमारा अपनी मौत पे इख्तियार है, न हमारा अपनी जिंदगी पे इख्तियार है, सब कुछ है मालिक बता रही थी पूरी कायनात, लेकिन क्या करें कि हम ही खताकार हैं, ये शहीद वाला अनफुजी मन हम कानू काफिरीन, तब इंसान ये उस नगर पाएगा कि ऐ मालिक हम बेखबर थे, तुम्हारे लाशूर में है ईमान, तुम्हारे दिल में है ईमान। आज के माहिर नफ्सियात कहते हैं कि नहीं, मजहब तो बाद में पैदा हुआ है, वो कहते हैं मजहब बाद में पैदा हुआ है, तौहीद बाद में आई है, इंसान पैर जब पैदा हुआ तो इंसान पढ़ा लिखा नहीं था, मुतमद्दिन नहीं था, बादल कड़कते थे तो डर जाता था, तेज हवा चलती थी तो डर जाता था, पत्थर आपस में लड़ते थे डर जाता था, जंगलों में आग लगती थी तो डर जाता था, इस डर के मारे डरने लगा वो, खौफ उसके दिल में पैदा हुआ, और जब डरने लगा बादलों की चिंगार से तो बादल को खुदा कहने लगा, डरने लगा जो है तूफानों से तो तूफानों को खुदा कहने लगा, आग लगी तो आग को खुदा कहने लगा, जिस चीज से डरता गया उसी के आगे हाथ जोड़ने लगा, इंसान डरपोक था, इल्म तो था नहीं, धीरे धीरे शिर्क आया, बहुत से मजाहिब बने, फिर जब आदमी में अकील लाई आदमी ने कहा अरे इस आग से क्या डरना, इसको तो मैं बुझा देता हूँ, इस हवा से क्या डरना, जब अकील आदमी में आई इस पत्थर से क्या डरना, तो फिर आदमी ने धीरे धीरे सब खुदा खत्म करके एक खुदा बना लिया और इसका नाम रखा तौहीद, एक खुदा, ये मॉडिफाइड कर दिया दीन को उसने, और ऐसे दुनिया में जो है तौहीद शुरू हुई, यानी अल्लाह का तसव्वुर ऐसे आया कि एक बड़ी ताकत को मान लिया, तो सबसे बाद में गोया तौहीद पैदा हुई, शिर्क से आदमी का सफर शुरू हुआ, आज के माहिर नफ्सियात ये कहते हैं, लेकिन कुरान कहता है गलत, ऐसा नहीं, ऐसा नहीं, पहले शिर्क आया तो बाद में ईमान आया, पहले ईमान आया तो बाद में उसने फसाद फैला, कुरान करीम ये बता रहा है, वरना क्या बात है, ऐसा क्यों है दुनिया में, शर और खैर क्यों है, फिर खैर इसीलिए तो है कि ईमान तुम्हारे दिल में है, और शर इसलिए है कि तुम्हारे मन की ख्वाहिशात उस खैर को दबाना चाहती है, इसलिए शर उभर आता है, दबा लेता है उसको, इसलिए दुनिया में दोनों चीजें हैं, खैर भी और शर भी, और वो बात होती जो आजकल के लोग कहते हैं, तो दुनिया में खैर कहां से आती, खैर कहां से आती, खैर कहां से आ गई, खैर और शर इसलिए है कि आदमी के मन में है खैर, वो उभरना चाहती, लेकिन शर उसके ख्वाहिशात नफ्स उसको दबा लेते हैं, तो इसका मतलब ये कि ईमान हमारे दिल में है, मोहब्बत, इंसान ने देखा एक कोई कायनात मुझे पाल रही है, कोई बादल बरसता है मेरी खेतियां पकती हैं, कोई मेहरबान जात मुझे पैदा करती है, मुझे हवा देती है, मुझे पानी देती है, इंसान के दिल में खौफ नहीं, मोहब्बत आई पहले एक अंधे की जात के लिए, मोहब्बत, वो कौन है जो मेरी मुझे अपनी पनाह में लिए हुए है, दुख होता है तो उसके आगे हाथ फैला देता हूँ, दुआ मांग लेता हूँ, दिल को सुकून मिल जाता है, दिल में इंसान के विजदान में खुदा का तसव्वुर आया, खुदा की मोहब्बत पहले आई, खौफ तो बाद में आया, मोहब्बत पहले आई, मजहब की शुरुआत खौफ से नहीं मोहब्बत से हुई, इसलिए कुरान करीम कहता है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सारी तारीफें अल्लाह के लिए है, कुरान की शुरुआत तारीफ से हो रही है, मोहब्बत के लफ्ज से हो रही है, मजहब मोहब्बत से शुरू होता है, नफरत से थोड़ी शुरू होता है, खौफ से थोड़ी शुरू होता है, तो ये है अल्लाह ताला जो हमें तसव्वुर दिया कि तुम कल को कह ना सको, इसलिए ये तुम्हारे हमने लाशूर में बीज डाल दिया, जैसे हर चीज हर सलाहियत जो आपके अंदर होती है बाहर से थोड़ी पैदा होती है, बाहर की चीजों से थोड़ी पैदा होती है, आपके अंदर होती है, जाहिर हो जाती है, अगर आप इंजीनियर बनने की सलाहियत है, ये सलाहियत आप में होती है, पोटेंशियल एक चीज आदमी में होती है, और वो बाहर के असबाब को मिल जाते हैं तो वो जाहिर हो जाती है, बाहर की चीजों से अंदर की चीज न दब सकती है, न कुचल सकती है, न पैदा हो सकती है, अलबत्ता महजूब हो सकती है, पर्दा पड़ सकता है, वो मतलब उलट पलट हो सकती है, ऐसे ही हमारे दिल में अल्लाह का ईमान है, ये कुचल नहीं सकता, मर नहीं सकता, अलबत्ता ये डायवर्ट ये मतलब ये मुनहरिफ हो सकता है, मुनहरिफ हो सकता है, ये अल्लाह पर ईमान जो है पत्थरों पर सजदे की शक्ल में, जानवरों पर सजदे की शक्ल में, या कौम वतन के लिए सजदे की शक्ल में जाहिर हो सकता है, लेकिन है ये वही ईमान जो अल्लाह ने बोया है,
एक चीज गलत हो सकती है, कुचली नहीं जा सकती, इसलिए मजहब का जज्बा इंसान के दिल की फितरत है, कुचला नहीं जाता, क्योंकि खुदा ने बोया है इंसान के दिल, वो कुचला नहीं जा सकता। जिन्होंने मजहब से भागना चाहा, उन्होंने भी मजहब के आगे सर झुकाया। कम्युनिस्टों ने इनकार किया, जैसे किसी बुखार का मरीज का मजा खराब हो जाता है, उसे कड़वा लगने लगती है हर चीज, पानी भी कड़वा लगने लगता है, ऐसे उन्होंने कड़वा कहना शुरू किया, लेकिन धक्के खाकर फिर मजहब में आए। अब कम्युनिज्म की नई किस्म ईजाद कर रहे हैं जिसमें मजहब को वो मिक्स कर रहे हैं। तो इंसान की नीड है, ये जरूरत है, ये इसे भाग नहीं सकता है आदमी, इसका बीज अल्लाह ताला ने आदमी के दिल में बोया है। ये है फलसफे अलस, मैंने आपको बहुत से उलझनों से निकाल लिया है जो तफसीर मुफस्सिरीन ने पैदा की है। न जाने कितने इश्कालात, न जाने कितनी बातें, न जाने कितने चीजें जो आदमी गुमराह कर दें। मैंने इस वक्त जो आपके सामने आयत की तस्दीक की है, खुदा के फजल से आप सारी चीजों से निकल गए, कोई इश्काल, कोई जहन, कोई सवाल अब आपके जहन में बाकी नहीं रहेगा कि ये अहद अलस क्यों लिया गया था, लेने का फायदा किया जब हमें याद नहीं है, हमसे पूछा क्यों कि हम रब, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ जबकि उसकी रुबूबियत का कोई मुशाहिदा हमने किया नहीं। ये सारी बातें जैसे न जाने कितने सवाल, अल्लाह ताला हमें कुरान करीम को सही तौर से समझने और उसके मफहूम पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। अजाने वैसे हो रही है, लेकिन अगर कोई आप सवाल करना चाहें तो कर लीजिए। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين